क्या आपको भी हर सर्दी में सर्दी जुकाम का सामना करना पड़ता है? आपकी रसोई में मौजूद ये 5 चीजें आपकी मदद कर सकती हैं। सबसे पहले है अदरक। ये आपके गले को राहत देता है और शरीर की गर्मी बढ़ाता है। दूसरी है हल्दी। ये एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल है, सर्दी जुकाम को रोकने में मदद करती है। तीसरी है चूना। आयुर्वेद में इसे गले और छाती की सफाई के लिए बहुत फायदेमंद माना गया है। चौथी है किशमिश। इसे पानी में उबालकर पीने से गले की खराश दूर होती है। और पांचवी है दालचीनी। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो आपको जल्दी ठीक करते हैं। ऐसे ही जानकारी हमारे वीडियो के थ्रू पाने के लिए अभी हमें फॉलो कर ले।